हेलो गाइस, आज हम लोग जानेंगे टाइप्स ऑफ डिशवॉशर के कितने टाइप्स होते हैं जो किचन में यूज़ करते हैं हम लोग। सबसे पहले ये देख रहे हैं मेरे सामने आप, ये स्टैंड अलोन डिशवॉशर। इसमें क्या होता है ना कि आपका डिशवॉशर काउंटर के नीचे नहीं जाएगा, ये काउंटर से थोड़ा ऊपर रहता है। जनरली इंडियन किचन का जो काउंटर होता है वह 33 इंच के हाइट पे फिनिश होता है, 33 to 34 इंचेस। बट इसका हाइट थोड़ा ज़्यादा होता है, तो काउंटर हम लोग इसके हाइट पे तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर काउंटर का हाइट बढ़ाएंगे तो फिर आपके कमर दर्द वगैरह का इशू होगा। तो इसलिए जब अगर हम लोग स्टैंड अलोन डिशवॉशर लेते हैं तो काउंटर को अलग से एक छोटा सा पार्ट को हम लोग रेज़ कर देते हैं ताकि ये उसके अंदर चला जाए, या फिर इसको अलग से ही रखते हैं हम लोग। उसके बाद फिर ये आया आपका दूसरे टाइप का डिशवॉशर। ये होता है सेमी इंटीग्रेटेड डिशवॉशर। जैसे कि आप देख रहे हैं इसके ऊपर कोई पैनल नहीं है, तो ये आपका काउंटर के अंदर ईज़िली चला जाएगा। ठीक है, इसका हाइट थोड़ा सा कम होता है, जो कि आपका 34 इंच का काउंटर है, तो ये उसके अंदर चला जाएगा। इसमें क्या होता है कि सामने का ये आपका पैनल लग जाएगा। जैसे कि जो भी आपका किचन का फिनिश है, जैसे कि ये सामने का जो किचन का फिनिश है, ये सेम पैनल फिर आप इसके ऊपर लगा सकते हैं ताकि एक सीमलेस लुक दिखेगा आपके किचन में। ये हो गया सेमी इंटीग्रेटेड। इसमें क्या होता है कि सारे पैनल्स, ये पैनल्स ऑपरेटिंग पैनल्स फ्रंट पे होते हैं। और ये हो गया अपना फुल्ली इंटीग्रेटेड डिशवॉशर। इस पर क्या होता है कि ये जो भी कंट्रोल पैनल्स होते हैं ये टॉप पे होते हैं। जैसे कि मैंने दिखाया था सेमी इंटीग्रेटेड वाले के पैनल्स यहाँ होते हैं, बट इसके कंट्रोल पैनल्स टॉप में होते हैं। तो इस पर क्या होता है कि शटर आपका पूरा यहाँ से यहाँ तक लगेगा, आपका नीचे तक। जो भी किचन का फिनिश होगा आपका वो पूरा ऊपर से नीचे तक लगेगा। और जब ये किचन के अंदर आपका लगेगा तो वो पता ही नहीं चलेगा कि आपने डिशवॉशर भी प्लेस किया है। अब मैं दिखाता हूँ आपको फुल्ली इंटीग्रेटेड डिशवॉशर कैसा लगता है। ये जो कैबिनेट देख रहे हैं आप मेरे सामने, इसके अंदर डिशवॉशर है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये सुंदर सा वाइट किचन है, इसमें डिशवॉशर ऐसा इनबिल्ट हो गया कि पता ही नहीं चल रहा कि कहाँ डिशवॉशर है। तो मैं आपको भी दिखाता हूँ। मैंने इसको इसके हैंडल से पुल किया और ये सारा खुल गया पूरा। ये अपना 14 प्लेट का डिशवॉशर है, 14 प्लेट सेटिंग्स का। इस पे देख रहे होंगे जैसे आप मैंने बताया था आपको कि इसके सारे पैनल्स, ऑपरेटिंग पैनल्स ऊपर में होते हैं, और ये पूरा आपके किचन के लुक के हिसाब से फ्लैश हो जाता है। पता नहीं चलता है कि आपका डिशवॉशर कहाँ पे प्लेस है। और जनरली हमेशा आप जब भी डिशवॉशर प्लान करें तो ये ध्यान में रखिएगा कि आपका डिशवॉशर सिंक के बगल में आएगा, लेफ़्ट या राइट डजेंट मैटर, बट हमेशा बगल में होना चाहिए ताकि इसका प्लम्बिंग पॉइंट्स, इनलेट, आउटलेट सब ईज़िली हो जाए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे डिशवॉशर को यूज़ कैसे करते हैं। थैंक यू एंड डू सब्सक्राइब।